हेलो बच्चों, वी हैव स्टार्टेड चैप्टर पॉलीनोमियल. टुडे आई विल टीच यू टू फाइंड द जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल एंड वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन जीरोस एंड इट्स कोएफिशिएंट्स. ओके, तो यू कैन सी इफ पॉलीनोमियल px ax2 bx c. सबसे पहले बात करेंगे क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल्स. ओके, हैज टू जीरोस अल्फा एंड बीटा. Then sum of zeros alpha plus beta will be equal to minus b upon a, and product of zeros alpha beta is equal to c upon a. This is the relation between zeros alpha beta and coefficients a. A is the coefficient of quadratic term, b is the coefficient of linear term, and c is constant. Okay. So first of all, we start with this sum. 2x square plus 5x plus 3. So this is the quadratic polynomial, and we have to find its zeros and verify the relationship between zeros and coefficients. So first of all, we will factor by using midterm splitting method. So 3 to the 6, here plus 6. 6 आता है 616 और 3 into 26 plus sign आया है. इन दो numbers को plus करके 5 आ जाएगा 3 and 2. तो इसे हम कैसे लिखेंगे? 2x square plus 3x plus 2x plus 3. 2x square plus 3x plus 2x. bracket off कर दिया. इन दोनों से common x आ रहा है. यहाँ लिखेंगे आप 2x plus 3. कॉमन कुछ नहीं आया, तो आप क्या लोगे? 1 यहाँ प्लस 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 इसी तरह 2x प्लस 3. ब्रैकेट में कितना है हमारे पास? 2x प्लस 3, ब्रैकेट के बाहर x प्लस 1. फिर फॉर जीरोस पुटिंग 2x प्लस 3 इक्वल्स टू 0. तो 2x इक्वल्स माइनस 3, x इक्वल माइनस 3 बाय 2. तो दिस इज द first zero. Second, if we put x plus 1 equals to 0, x equals minus 1. This is the second zero. Now we have to verify the relation between zeros and coefficients. So first of all, take sum of zeros. Sum of zeros. What are the zeros? Zeros are minus 3 by 2 and minus 1. So adding these two zeros, we get minus 3 by 2 plus minus 1. LCM is 2, minus 3, minus 2, that is minus 5 by 2. Now how we verify? We use the formula of sum of 0, that is minus b upon a. What is the value of b? This is a, this is b, this is c. Coefficient of x square is a, coefficient of x is b. Constant term is c. So what is b? 5. What is a? 2. You can see these two answers are same. So which is true. Now product of zeros. Product of zeros. First zero is minus 3 by 2. Product of the multiply into. Ye minus. Minus minus cancel ho gaya. Kitna aa gaya? 3 by 2. Check by using formula, alpha beta is equal to c upon a. What is c? C is constant term, that is 3. And what is a? A is 2. So you can see both results are same. So this verifying the relationship between zeros and its coefficient. Okay, so aise aap jitne bhi quality polynomials hai ke un sabke zeros find karte hain, or you can find the relationship between zeros and coefficient. Now next question. सब कुछ समझ आ गया बेटा? Do lot of practice at home. Next time question. Suppose we are given polynomial px equal 3x square minus 5x. Okay. Find its zero, then verify the relationship between zeros and its coefficient. फैक्टर्स करेंगे, अब इसमें मिड टर्म्स स्प्लिटिंग तो होगी नहीं, बिकॉज यहाँ थ्री टर्म्स नहीं है.
तो फैक्टर्स का पहला स्टेप क्या होता है? फर्स्ट स्टेप ऑफ फैक्टर इज टेकिंग आउट कॉमन. देयर आर बेस्ट टर्म इज कॉमन ऑन द x, सो वी आर लेफ्ट विद 3x minus 5. ओके, कॉमन का मतलब क्या होता है? डिवाइड करना. व्हेन वी डिवाइड 3x स्क्वायर बाय x वी गेट 3x, व्हेन वी डिवाइड 5x बाय x वी गेट ओनली 5. राइट, फॉर जीरोस पे लिखेंगे डायलॉग. एक डायलॉग बहुत जरूरी, ये देखो, फॉर जीरोस x इक्वल्स टू 0. तो दिस इज फर्स्ट स्टेप. सर जीरो भी जीरो होता है, और क्या, जीरो भी जीरो. ठीक है, तो फिर क्या लिखेंगे आप? 3x minus 5 is equal to, तो 3x is equal to कितना आ गया? 5, x की वैल्यू आ गई 5 by 3. राइट, तो देयर आर टू जीरोस, x equal to zeros and x equal to 5 by 3. नाउ वेरिफिकेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस, फर्स्ट जीरो इज 0, सेकंड जीरो इज 5 by 3. तो 5 by 3 plus 0 is 5 by 3. Now formula alpha plus beta is equal to kitna hota hai? Minus b upon. What is b? A is coefficient of x square, b is coefficient of x, and c is constant. What is b? B is minus 5. What is a? A is 3. So minus minus ye cancel hai. Theek hai beta, you can see these two results are same. So you can see which is true. Now product of zeros. First zero is 0, second zero is 5 by 3. 5 by 3 into 0 is 0. Formula use karo, alpha beta is equal to kya hota hai beta? C upon. You can see there is no constant term. Yahan pe constant term hai nahi. So we will put 0 in place of C. And A is 3. So 0 by 3 is 0. This is also. ठीक है, तो दो टाइप के आपको आ गए, ax square plus bx plus c वाला आ गया, ax square plus bx वाला आ गया. इसमें कांस्टेंट टर्म हमारी 0. बेटा साइन का हमेशा ध्यान रखो, जैसे b की वैल्यू क्या थी? माइनस 5. तो यू विल पुट माइनस 5 इन प्लेस ऑफ. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन इज फाइंड जीरोस ऑफ द पॉलीनोमियल सपोज 3x स्क्वायर माइनस 5. ऐसा दिया है, इसमें देखो नो लीनियर टर्म, x है नहीं. तो इस टाइप क्वेश्चन को कैसे करोगे बेटा? 3 सबसे पहला स्टेप कॉमन, पर दो कुछ कॉमन नहीं दिया, तो क्या करेंगे? 3 किसका स्क्वायर होता है? रूट 3 का स्क्वायर. तो इसे आप लिखेंगे रूट 3x स्क्वायर, मतलब जबरदस्ती हमें स्क्वायर बनाने हैं. 5 क्या होता है? 5 होता है रूट 5 स्क्वायर. जबकि कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, पर मैं इरेशनल नंबर रूट 5 की हेल्प से इस 5 को लिख रहा हूं रूट 5 स्क्वायर की. तो यहां कौन सा फार्मूला देगा आपका? a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर. एक बार इन्हें प्लस कर दो आप, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर फार्मूला होता है, और एक बार क्या कर दोगे इन्हें आप? माइनस. ऑलराइट, फिर वही आपका फॉर जीरोस. इसे जब 0 के इक्वल पुट करते हैं आप, तो रूट 3x प्लस रूट 5 इज इक्वल टू 0 आएगा, रूट 3x इक्वल माइनस रूट 5 आएगा, x इक्वल आ जाएगा माइनस रूट 5 बाय रूट. ओके, रेशनलाइज कर दो उसे आप, रूट 3 से मल्टीप्लाई कर दो, रूट 3 से डिवाइड कर दो, ये आ जाएगा माइनस रूट 15 अपॉन. तो दिस इज द फर्स्ट जीरो. सेकंड जीरो, इसे 0 के इक्वल पुट कर दो आप, रूट 3x माइनस 5 इक्वल 0, रूट 3x इक्वल 5, x इज इक्वल टू 5 बाय रूट. इसे भी रेशनलाइज कर देते हैं, ये आ गया 5 रूट 3 अपॉन 3 आ गया. तो दीज आर टू जीरोस. ऑलराइट, अब चेक करते हैं कि ऐसे ट्रू एंड फॉल्स है. सबसे पहले क्या लोगे आप? सम ऑफ जीरोस लेंगे बेटे आप. सम ऑफ जीरोस में क्या करोगे? दोनों को प्लस करते देखोगे, ये आया था माइनस रूट 15 अपॉन 3 प्लस 5 रूट 5 रूट 3 अपॉन 3. कितना कॉमन आ गया? नीचे 3 आ गया, ऊपर आ गया माइनस रूट 15 प्लस 5 रूट 3. ठीक है बेटा, यहां से कॉमन निकाल लो बाहर. बेटा इसमें एक ना मिस्टेक हो गई, यहां पे रूट 5 आया,
right? Ye, please write root 5 here. So this is become root 15. This is also root 15. Alright, root 15 and this is also root. Ye cancel hai, kitna aage gaya, hum 0 aage gaya. Phir next, sum of 0 ka formula kya hota hai? Alpha plus beta is equal to jayega ye, minus b upon a. B कितना है इसमें आपके पास देखो इसमें क्वाड्रेटिक टर्म है मेरे पास और इसमें लीनियर टर्म है लीनियर टर्म का मतलब सभी जीरो हो जाएगा a कितना बेटा 3 है इसमें यहां जीरो आ गया तो व्हिच इज ट्रू देखो बेटा बहुत ध्यान से करते हैं ना जैसे रूट मिस हो गया था तो आपको इसे चेक करना है ना पता लग जाएगा हमारा सही होता है जैसे नेक्स्ट है आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरोस तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में क्या लेंगे आप दोनों की मल्टीप्लाई कर दोगे माइनस root 15 upon 3 multiply root 15 upon 3 root 15 into root 15 15 ho jayega is 9 ho jayega ye kitna aa gaya beta minus 5 by theek hai the product of zero ka formula alpha beta kitna hota hai aapka c upon a hota hai what is c c is minus 5 constant term and a is quadratic term kitna aa gaya 3 aa gaya देखो यू कैन सी दीज आंसर आर सेम तो हमने देखा कि ठीक है बेटा तो इस तरह हम इन्हें वेरीफाई कर देते हैं जीरो से तो आप दोनों तीनों टाइप के सवाल है इसमें तीनों दिए हुए थे एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी भी था एक में सी मिस था एक में बी मिस तो ये तीन टाइप के सब एग्जाम में आते हैं ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखो हमें क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल दिया हुआ था और हमें इक्वेशंस तो पॉलीनोमियल है उनके में जीरोस फाइंड करना अब उल्टा होगा इस बार हमें जीरोस दिए होंगे और हमें क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल निकालना है राइट तो इफ जीरोस अल्फा बीटा आर गिवन देन फाइंड क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल बेटा उसका आपको फॉर्मूला ध्यान रखोगे कि पी एक्स इज इक्वल टू क्या होता है एक्स स्क्वेयर माइनस अल्फा प्लस बीटा इंटू एक्स प्लस अल्फा बीटा इक्वल जीरो और इसे इस तरह भी याद कर सकते हैं आप एक्स स्क्वेयर माइनस एस एक्स एस का मतलब क्या होता है सम ऑफ जीरो प्लस पी पी का मतलब क्या है प्रोडक्ट ऑफ जीरो अभी इसमें हम जीरो लगा के चलते हैं पर जब हम पॉलीनोमियल लिखेंगे तो जीरो को नहीं लिखेंगे इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखा दूंगा पहले इस फॉर्मूले को आप नोट कर लो तो मैं कंप्लीट रफ कर लो उसे जो जो नोट करना होता है वो आप नोट कर लीजिए पॉज करके अब आगे देखिए इफ जीरोज आर 3n minus 2 then find quadratic polynomial then find quadratic polynomial right so first of all we will find sum of zeros sum of zeros that is alpha plus beta where alpha is this and beta is this so 3 plus minus 2 kitna aa gaya beta 1 aa gaya fir aap nikalenge product of zeros alpha beta wo in dono multiply kar do aap 3 into minus 2 to ja gaya minus 6 theek hai beta to sum of zeros bhi nikal liya humne 1 and product of zeros bhi nikal liya humne minus 6 अब क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का फॉर्मूला क्या होता है एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ जीरोस इनटू एक्स प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरोस सो एक्स स्क्वायर माइनस ये मैं जीरोस पे लिखवाता हूं ये आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी हेल्पफुल रहेगा अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू आपकी आपके पास ये एक्स हो गया अल्फा बीटा कितना आपका माइनस 6 ब्रैकेट का यूज करोगे बेटे सब बच्चे तो ये आ गया एक्स स्क्वायर माइनस एक्स माइनस मतलब पॉलीनोमियल विल बी
bx equal अब आप zero यहाँ से remove कर दो क्योंकि zero तो zeros निकालने के लिए लगा। This is the polynomial x square minus x minus six। ठीक है बेटा? तो अब इस तरह पहले sum of zeros निकालोगे, फिर product of zeros निकालोगे। After putting the value of alpha plus beta alpha beta in this equation, you will be able to find quadratic polynomial. एक और क्वेश्चन देख लेते हैं ना, जीरोस को हटाया था वो से, एक अपॉन वाला देख लेते हैं, देख दिया हमने जीरो दिया, हमने थ्री बाय टू दिया हमने, और एक दिया सपोज टू बाय थ्री, ये बेटा थ्री बाय टू बाय टू बाय थ्री, देन फाइंड क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल, तो सबसे पहले क्या निकालोगे आप, सम ऑफ जीरोस निकालोगे, थ्री बाय टू प्लस टू बाय थ्री LCM is 6, तो यहाँ क्या 9 plus 4, 13 upon 6, फिर निकालोगे आप product of zeros निकालोगे, वो आ गया आपका 3 by 2 into 2 by 3 आ गया, 3 से 3 कट हो गया, 2 से 2 कितना आ गया, बता ना क्या, तो polynomial become x square minus क्या formula होता है, alpha plus beta into x plus alpha beta equals 0. So x square minus alpha plus beta की वैल्यू कितनी है आपकी 13 by 6 है, alpha beta कितना है आपका वो 1 है, equal 0, taking LCM 6x square minus 13x plus 6 equal 0, तो 6x square minus 13x plus 6 equal 0, so therefore polynomial will become what, 6x square minus 13x plus 6. This is the polynomials whose zeros are 3 by 2 and 2 by 3. ठीक है बेटा, तो ऐसे इस तरह हम जब दो जीरोस दिए होते हैं तो हम क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल के लिए फाइंड कर सकते हैं। थैंक यू बच्चों, इसको आप करना अच्छी तरह और जो प्रॉब्लम आप मुझसे पूछ सकते हैं।